सब भाई को राम राम। ये मंदिर है पास। इसमें देखो एक दिक्कत है, वीडियो पूरी देखना। ये मैंने चाबी ऑन कर दी, चाबी ओपन करने के बाद ये मीटर ऑन हो गया और इसमें लाइट नहीं आ रही एमआई वाली। जब तक एमआई लाइट नहीं आती जब तक गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। ये वाली क्या कितना भी कोशिश कर लेना स्टार्ट नहीं होगी। अब इसमें हम इशू डालेंगे, इशू डालने के बाद जब जाके लाइट आएगी ये वाली जो मेरे उंगली का निशान है, जब जाके करंट आएगा इसके अंदर। इसके लिए हम सीट खोलेंगे। सीट खोलने के बाद नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे। हम 10 की टी ले लिए हमने। हाँ तो भाई इसमें AC वगैरह सीट के नीचे लगता है। वीडियो बना रहा हूँ, सीट के नीचे लगता है। अब इसको AC को निकालने के लिए इसमें लॉक दिया जाता है ये वाला। इसको हम दबाएंगे तो जाके निकलेगा। दम से भी पकड़ने वैसे इसमें पुश बटन दिया जाता है ये वाला। इधर दिखाओ ना, ये वाला। जब इसको दबा के प्रेस करेंगे जब जाके निकलता है इसमें। सेम इशू का 5 नंबर डालना पड़ता है। इसमें 5 नंबर ये रहा PT 35 14 25। अब इसकी हम नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे इसकी नया डालते हुए। ये देखेंगे इसमें न्यूट्रल लाइट, वो MI वाली लाइट आएगी। अभी लाइट नहीं आ रही ना। देखो ब्रो, ये मैं इशू ले आया हूँ। मैं ये इशू ले आया हूँ PT 35 14 15। ये अपना है 60 है ना। अब ये नया डाल के देखते हैं। 38 है ना, 38। हाँ, इसका हम इशू डालेंगे नया। रविंदर पकड़िए ना फोन। गाइस एक हाथ से वीडियो बनाने पड़ती है, यहाँ बंदे सुनते नहीं हैं। ये एक हाथ से इशू डाल रहा हूँ मैं। ये मैंने डाल दिया इशू नया। देखो इसमें क्या करना है अपने को चाबी ऑन करनी है। और अपना ये न्यूट्रल लाइट वगैरह सेल्फ वगैरह चल रहा, कुछ नहीं चल रहा। अब इसको हम क्या करेंगे, 33 नंबर पंच मारेंगे। 33 नंबर पंच मारेंगे इसमें। और इसका जॉब कार्ड देखेंगे, जॉब कार्ड का है इसका। देखो गाइस ये अपना आ गया और इसमें हम डालेंगे अपना 33 नंबर। 33 नंबर इसमें डालेंगे हम। अपना 33 नंबर आएगा MD2 आएगा। बाकी के लास्ट में तो गाइस ये अपना हमने 33 नंबर डाल दिया इसमें। इसके बाद इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इसमें पासपोर्ट डालना पड़ेगा 13586 5। ये इस पे आ गया। ये अपना इस पे क्लिक करना है क्योंकि इसमें सॉरी ये थोड़ा गलत हो गया। ये अपना इस पे आना है नीचे, इसमें 33 नंबर डालना है। फिर दोबारा फिर जाके मोटर लाइट आएगी। अभी अपडेट करके अभी दिखाऊंगा आपको मैं। ये गाड़ी मैंने अपडेट कर दी है। ये चाबी ऑन कर दी है। ये देखो इसमें लाइट भी आ गई। अब मारेंगे सेल, गाड़ी स्टार्ट। गाड़ी बिल्कुल ओके। पहले ये MI वाली लाइट नहीं आ रही थी गाइस, अब लाइट आ रही है। देखो अगर ये लाइट नहीं आ रही तो समझ लो गाड़ी स्टार्ट नहीं होती, ना सेल्फ लगता है ना करंट आता है। किसी किसी में ऐसा भी होता है कि सेल्फ नहीं चलता, ये लाइट आती है। जब भी सेल्फ नहीं लेता वो भी इशू की दिक्कत होती है।